कवर मुंह में ले ले, बचा दिया मेरे को साले मुंह में ले ले। 3 नंबर तो पता है मेरा दोस्त, लेकिन 4 नंबर तो यूएमपी 4 नंबर तो भड़ुआ है। 4 नंबर रंडी का बच्चा माँ का कुत्ता काटूं। अगर भाई साहब अगर आप वीडियो देख रहे हैं, अगर आप वीडियो देख रहे हैं 4 नंबर के ऊपर जरूर कमेंट करें भाई। लोग लाइक करो जल्दी जल्दी, फटाफट लाइक करो नई वीडियो का अपडेट देखने के लिए। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और हाँ घंटा जरूर बजाना। बंदा जल्दी आ। उसकी मार ली जाए, पूरी खोल के मार ली जाए, छोड़ा भी ना जाए। पहले तुम वो बड़ा चला रहा है कोई? तेरा चाचा चला रहा है। प्रेशर ले ले आके मेरे को यहाँ से दे सकता है तो। और यहाँ से आके उठा ले, चाहिए तो आके उठा ले। यहाँ पे तेरे को चाहिए तो उठा ले आके। मार लगे पूरे के पीछे भी फाइट कर रही थी। क्या लूटा दे? सप्रेसर जल्दी। अपने बाप को देख के लेके गांडी कहीं का। सप्रेसर मेरे को। तेरे को लगा दिया मैंने वहाँ पे। बाप भाई साहब। इसको दे दे। तुलसी। किसने नहीं मराई है चारों प्यार से। वही है भाई क्या भाई मेरे को पता हमेशा माँ की कसम खाता ही है ये नहीं करना क्या पता बस समझ जा तू इस्माइल भाई झूठ नहीं बोल रहा मेरे को पता था यही बोलेगा भाई मैं झूठ नहीं बोलता मैं बता देता मैं सही बता भाई माँ की कसम
ना यार भाई देगा अंकित तेरे पे मेरे पर नहीं और नहीं है तेरी है जाओ तिनका बैग चले दे ना यार भाई मैं उठाया था यार दे जल्दी ड्रॉप कर लेवल 3 का बैग अरे चल ना साले मैंने उठाया चिंता भाई मैंने क्लिक करा तेरे पास कैसे गया क्लिक क्या मैंने क्रेट तेरे से पहले आके खोल के वो करी है चल साले जो हमेशा ले लेता भाई मेरा ही सामान हमेशा ही मेरा सामान देगा तो ना भाई देगा मैंने क्रेट खोल के आके वो करा है वरना तू सबसे पहले तू भाई मैं दोनों को तोड़ रहा हूँ एक गेम खेलो बंदे मार रहे हैं कुछ मिलता ही नहीं मेरे को जिंदगी में किधर चलिए भाई गांड में घुस गए उसकी कहाँ चलिए मेरे पास में गोली किसको पड़ी मैं और मार के भी कुछ मेरे को डाल इस वाले स्क्वाड हाउस का बंदा वाले स्क्वाड आउट अबे यहाँ पे मैंने क्या बना वो लेता हुआ यार पूरा दे दे यार कहाँ लेता हूँ यहाँ चल के लेता हुआ दे दे यार तो हो रही हूँ ले आ जा मुझको आए अरे तू सब ले ले उधर क्यों जा रहा है मार लेगा साले तेरी और मेरी दोनों की तो आ ना इधर दे जल्दी दे अबे यार आके तो ओ भाई एक नंबर जल्दी दे मेरा फोर गिराने का नहीं है ले फोन मार रहा है फोन लेने का मार रहा है कहाँ बंदा अम्मा को छोड़ दूंगा मैं दिख जाए बस वो कहाँ है मार दिया तूने उसको मार दिया वहीं से दूर से कहाँ पर छत पे मारे का है तो बाहर पड़ा होगा देख मुझे थोड़ी लोड करने देंगे लेवल 3 का बैग जरूर आगे लग जाएगा लेवल 3 का बैग दूँ बड़े बड़े भोगा दूंगा तो की गोलियां पड़ी हुई हैं दूसरा वाला ले लो आके कारल की गोलियां कितनी है बस 5.5 की 5.5 की दे दे भाई तो इधर हम मेरे साथ आजा मेरे पास 3 वाले को मांगा है जो दे दे लास्ट में आके क्यों मेरा सामान है मुंह में ले ले फिर हाँ तो मुंह में ले ले मेरा काम करते सबसे पहले तो उसके बाद कोई बात नहीं दिवाली नहीं आ रही है बहन के बाद फूट रही है जरा यार घंटा कुछ होगा 20 में एक बंदा खत्म हो जाएगा पागल है वो गन लेकर जाएगा फिर मैं पहले देख ले साल 1200 किलोमीटर लेवल 3 का बैग चाहिए पता नहीं बंदे कहाँ है अपने बस चाहिए लेवल 3 का बैग
देख रहा हूँ, ग्रेनेड मिल गया। ग्रेनेड ग्रेनेड 3 है मेरे पे एक है, चला फिरा। चलो देख साठी करना अच्छा वो कार वाले वही थी क्या? जो साले बोलना तो चाहिए था, कार वाले बंदे वही हैं। ओ उधर बंदा हो रहा, बंदा हो रहा, बंदा हो रहा, बंदा हो रहा। मेरे को भी देखा, लेकिन मेरी हेल्थ बहुत लो है यार ये मिनी ले ले क्या ऐसे तो क्या करने तेरे उड़ते हुए मैं मारा तेरी मार की थी। हम का कुत्ता काटे कहाँ है? कहीं एक्सेस दे दे यार, लेना। आना इधर आना मेरे साथ। सिक्स लेगा, 4 लेगा। बंदा कहाँ है? बंदा कहाँ है? बंदा कहाँ है? लेट जा बंदा कहाँ है? दबले वहाँ पे एनिमी का हेड लगा। नहीं, वहाँ पे था आजा आजा, पहले इनको खत्म करेंगे। आओ भाई मेरे साथ। हाँ चल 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 कुत्ता काटे। यार तू लूट में बहुत जल्दी जाओगे साले। हाँ जब अच्छी तो लूटता तब तो नहीं बोलता। हाँ तो तू तो मेरे पास है ना साले, तू कहा था मेरे को पता नहीं था। तू कहाँ है? माँ की चूत AWM। ये देख तो तेरा गिर गया ना। अब दे यार एटेक्स। गलती से उठा ले, रुक जा मैं दे रहा हूँ। इसमें भी ओम है, इसमें भी ओम है। इसमें भी हो ना, उठा ले। उठा ली मैंने। और गोली में कौन की लेने दे पहले। अबे थोड़ी सी लेने तो दे दे मेरे को कुछ भी नहीं है ओम की गोलियाँ। सारे सारी तो तूने ले ली, एक ओम की गोली है मेरे को। भाई जल्दी दे यार। अरे मेरे को नहीं है। ओम की गोली एटेक्स तो दे मेरा। एटेक्स किसने लिया भाई? अबे वो 7 की एमओ किसने लिया? पता नहीं भाई। बहुत जल्दी बेटा अंकित लूट रहा तू। बेटा अंकित बहुत तेज है भाई। 7 की एमो। हाँ 7 की एमो चला ही नहीं रहा। ले मुझसे ले, कितनी तेज ले मुझसे ले। ले पकड़ मेरे पास है, मेरे बगल में 100 180 साले 180 ड्रॉप कर दी। 80 ये भी दी। 80 इधर पड़ी है देखियो। अबे 7 की एमो इतनी है फिर भी साले मर रहा है। बट प्रोफेसर ऐसा नहीं है यार, भी तो था सारे भी चलाओ के यार। मैं हम तो 49 ले ली मैंने। आप चलते फ्लेयर पे जल्दी जल्दी बैठ, जल्दी बैठ अंकित, जल्दी बैठ अंकित यार। सारा नहीं रहा।